Hello everyone, welcome to the session. So in this session we'll be focusing on the strategy for the mains 23 for the commerce optional, and please ask your queries, whatever queries you want me to discuss. Aapki jo bhi queries hai, please ask your queries in the chat box, or you can type in the chat box and I will answer the queries. Okay, everyone, please type your queries. Please type your queries. So I'm waiting for your responses, everyone. Please go to the chat box, or you can unmute yourself. I can listen to you. So first of all, congratulations for clearing the exam prelims, and this is the biggest hurdle that you have cleared. Okay, Rahul Lohia, what should be the ideal roadmap for commerce optional? Suraj Agarwal, strategy and the approach for paper 2. Okay. Ojaswita Dwedi, good evening everyone. Got it. Fine. So you may ask your queries as we will progress in the session, and abhi I will progress as per the agenda that I have decided. Okay, so aapki jo queries hongi, I will take queries. You can ask your queries, you can keep asking your, you can keep typing your strategy queries, whatever queries you have, jo bhi strategy queries aapke pe hain, aap usko type karte rahiyega. Theek hai. Basically the agenda of this session is to give you a new approach so that we can focus on getting 320 marks in the commerce optional. Is it doable? Yes, it is doable. If we have the right strategy, right sources, it is doable. Okay, so what should be the roadmap for this? What should be the strategy for this? So especially focusing on the mains 23, because right now the immediate agenda is mains 23, which is not more than 95 days away. So we just have 95 days in our hand. 95 days mein hume mains 23 mein marks leke aane hai, right? So in this session I will cover everything step by step. First I will focus on the challenges which aspirants are facing. Okay, some of you might say this, others you will not say this, but I will point out the challenges that you might be facing. Number two, how to do the syllabus coverage in the limited time. Okay, number three, how to do the quality enrichment. Number four, how to use the previous year questions. Number five, how to do the practice. And number six, what should be the timetable. And then I will take your queries. I will also share about the mains 23 programs that we are launching for the mains 23. Okay, so I will go one by one according to the agenda which I have told you. Okay, starting from challenges, syllabus, quality enrichment, previous year question usage, practice and timetable and queries. Okay, if you have any query, agar aapki koi query hai, please ask me in the chat box, usko poochte rahiyega, theek hai? Don't hesitate. Okay, I will reply to each one of your query. Okay, what are the top most challenges? Sabse bade challenge kya hai? Sabse bada challenge hai, number one is the saturation in the marks. Especially this year report also says that approximately 90% qualified students, they are getting the marks in the range of 240 to 260. This might be discouraging for the old people as well as the new people, but this do not show that commerce do not have the potential. There are few people who are scoring good, that shows the potential of the commerce optional. But what is stopping the people from getting higher marks? That we will see, and we will also lay down a roadmap. Hum uske liye ek tarika dekhenge ki kis tarike se us roadmap ko fill kiya ja sakta hai, right? The second problem is one size fits all approach. Hamara approach sab subject ke liye same hota hai. Hum commerce mein aur GS mein differentiate nahi kar pate. Paper 1 mein aur paper 2 mein differentiate nahi kar pate. Right? Hum log ko ye nahi pata ki enrichment kahan pe karein aur kahan pe na karein. This is another challenge. One size fits all approach.
ये अप्रोच नहीं चलेगा, इस अप्रोच से एवरेज मार्क्स आएंगे। जो मेरा ऑब्जर्वेशन है, इफ यू आर लाइक जो लोग मेंस अपीयर कर रहे हैं, जो लोग मेंस एग्जाम दे रहे हैं, उनके अगर मार्क्स देखें, दोज हु आर डूइंग एवरेज दे आर ऑल्सो गेटिंग एवरेज मार्क्स, दोज हु आर नॉट प्रिपेयरिंग वेरी वेल, उनको आंसर बस ठीक ठाक लिख के आ जाते हैं, उनके भी ऑलमोस्ट एवरेज मार्क्स आ जाते हैं, और जो बहुत ज्यादा तैयारी करते हैं उनके 10 मार्क्स बढ़ पाते हैं मैक्सिमम, एवरेज मार्क्स से 10 मार्क्स बढ़ पाते हैं। सो दिस यू नो दिस सैचुरेशन, दिस जोन, एक जोन जो बन गया है ना, उस जोन से बाहर कैसे आए उसके बारे में हम लोग बात करेंगे, ठीक है। सो फर्स्ट आई विल टॉक अबाउट द सिलेबस वाइज स्ट्रेटजी फॉर द मेंस 23, ओके। द सेम स्ट्रेटजी यू कैन फॉलो फॉर मेंस 24 इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर मेंस 24, बट मेंस 23 पे मेरा स्पेशल फोकस है, ठीक है। तो ये ऑर्डर ऑफ सब्जेक्ट है, फर्स्ट इज व्हाट शुड बी द ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस, क्या ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस होगा, किस ऑर्डर ऑफ प्रेफरेंस में हम लोग सब्जेक्ट वाइज जाएं, ओके। सो फॉर पेपर वन दिस विल बी फाइनेंशियल मैनेजमेंट डेफिनेटली, बिकॉज दिस हैज द हाईएस्ट वेटेज इन सेक्शन बी ऑफ द पेपर वन, ठीक है। देन कोस्टिंग, देन फाइनेंशियल अकाउंट्स, अगर आपने ये तीन चीजें कर ली, इफ यू हैव डन दिस, दिस मीन्स योर 80% कंटेंट इज डन। अगर आपका इतना हो गया तो 80% ऑफ द सिलेबस इज डन। सिर्फ तीन सब्जेक्ट में आपका 80% सब्जेक्ट आता है एज पर द यू नो इफ यू सी फ्रॉम द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ द सिलेबस लेंथ। सिलेबस लेंथ जो है वो तीन सब्जेक्ट में सबसे ज्यादा कवर होती है, ठीक है। आफ्टर दिस कम्स द OTOB, इसको आप एक साथ पढ़ेंगे, राइट, एंड HRM IR, ओके। ऑल ऑफ दीज हैव द इक्वल वेटेज, ये सबका बराबर वेटेज है। हाँ, एज फार एज द टाइम इज कंसर्न्ड, यू विल इन्वेस्ट मोस्ट ऑफ द टाइम इन द OB, बिकॉज OB में सिलेबस सबसे बड़ा है, बट इन OT, HRM, IR सिलेबस इज नॉट सो मच लेंदी, तो यहां पर आप लोग आसानी से कर सकते हैं। तो एज पर द नंबर ऑफ वीक्स अगर देखेंगे तो OB में थोड़ा टाइम ज्यादा लग सकता है, बिकॉज थ्योरीज हैं, चैप्टर्स ज्यादा हैं, और HRM IR में ज्यादा समय नहीं लगेगा, राइट। हाउ मच टाइम वी शुड डिवोट पेपर वन पेपर टू, 50-50% रेशियो को 50-50% रखिए, ठीक है। टाइम टेबल मैं बताऊंगा आपको, आई विल टेल यू द टाइम टेबल आफ्टर सम टाइम कि टाइम टेबल क्या होना चाहिए, बट एक अगर हम बात करें सर रेशियो क्या रखें, रेशियो शुड बी 50-50, राइट। इफ यू आर ए चार्टर्ड अकाउंटेंट और यू आर वेरी गुड इन पेपर वन, अगर आपको लगता है सर पेपर वन तो मेरा बहुत अच्छा है पहले से ही, तब भी आप 50% टाइम लगाएंगे। सर क्यों, ऐसा क्यों बोल रहे हैं सर, पेपर वन ग्रांटेड लेते हैं लोग, पेपर वन में मार्क्स नहीं आते हैं क्योंकि हम लोग सोचते हैं कि हमने ग्रेजुएशन में पढ़ लिया है, CA में पढ़ लिया है, तो लास्ट में रिवाइज कर लेंगे। पेपर में स्पीड नहीं बन पाती, और स्पीड ना बनने की वजह से हम कभी भी जो एक्स्ट्रा एज हमें मिलने चाहिए, अजम्पशंस लिख के, डायग्राम्स बना के, वर्किंग नोट्स बना के, जनरल एंट्री की नरेशन लिख के, वो एज हमें नहीं मिल पाती। वी आर जस्ट बिजी इन गेटिंग द पेपर कंप्लीट, सिर्फ पेपर कंप्लीट हो जाए सर कैसे भी करके मुझे पेपर कंप्लीट करना है, वो अप्रोच से एवरेज मार्क्स आएंगे। अगर आपको एक्स्ट्रा मार्क्स लेके आने हैं पेपर वन को ग्रांटेड मत करो, क्योंकि पेपर वन ही आपकी स्ट्रेंथ बन सकती है। पेपर टू थ्योरी है, वहां पर एक लिमिटेड टाइम चाहिए आपको, पेपर टू में ज्यादा टाइम नहीं चाहिए, पेपर टू में चाहिए आपको राइट कंटेंट आपको फोकस करना चाहिए। पेपर टू में ज्यादा समय लगाने से ज्यादा मार्क्स नहीं आएंगे, ये आप समझ लीजिए, ओके। पेपर टू अगेन आई टोल्ड यू 50% टाइम लगाइए, क्योंकि मोस्ट ऑफ द पीपल पेपर टू इज न्यू, पेपर टू में काफी न्यू चीजें हैं, बट सिलेबस उतना बड़ा नहीं है कि आप पेपर वन को छोड़ के पेपर टू में टाइम इन्वेस्ट करो, ओके। आर यू विद मी एवरीवन, यस और नो? ओके, नाउ नेक्स्ट इज सर, ठीक है, सब्जेक्ट वाइज तो हमने बता दिया, बट व्हाट अबाउट माइक्रो टॉपिक वाइज? सर माइक्रो टॉपिक क्या करें, किस टॉपिक पे फोकस करें? सिंपली फॉलो रिवर्स इंजीनियरिंग अप्रोच। व्हाट इज रिवर्स इंजीनियरिंग अप्रोच? फर्स्ट लुक एट द PYQs ऑफ एवरी टॉपिक। आप हर टॉपिक के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को उठा के देखिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप देखेंगे यू विल फाइंड कि कुछ टॉपिक्स हैं जो बार बार रिपीट होते हैं। मोटिवेशन थ्योरी में कुछ थ्योरीज हैं जो बार बार रिपीट होती हैं,
लीडरशिप थ्योरी में कुछ थ्योरी है जो बार बार रिपीट होती है, पर्सनैलिटी में कुछ डायमेंशन है जो एनालिटिकल डायमेंशन पूछते हैं, थ्योरी पूछते हैं। फाइनेंशियल मैनेजमेंट में एनपीवी वर्सेस आईआरआर बार बार पूछते हैं, कैपिटल बजटिंग में रिप्लेसमेंट क्वेश्चंस बार बार पूछते हैं, कॉस्टिंग में मार्जिनल कॉस्टिंग के क्वेश्चंस बार बार पूछते हैं, इनकम टैक्स में सेट ऑफ कैरी फॉरवर्ड डिडक्शंस रेजिडेंशियल स्टेटस सेम क्वेश्चन बार बार रिपीट कर रहे हैं वो लोग। फाइनेंशियल अकाउंटिंग में कुछ अकाउंटिंग स्टैंडर्ड्स को बार बार पूछा जा रहा है, कुछ एडजस्टमेंट को बार बार पूछा जा रहा है। So 70% क्वेश्चन में रिपीट। सो वी शुड एक्चुअली फोकस ऑन द माइक्रो टॉपिक्स। कभी भी हमें वी शुड नॉट गो विद द वेरी मैकेनिकल अप्रोच कि सर टॉपिक पेपर पेज नंबर वन टॉपिक नंबर वन से स्टार्ट करेंगे। नो, फर्स्ट आइडेंटिफाई विच टॉपिक इज मोर इंपॉर्टेंट, स्टार्ट विद दैट टॉपिक। दैट टॉपिक कैन बी थर्ड टॉपिक ऑफ द सब्जेक्ट, कैन बी फिफ्थ टॉपिक, उससे मैटर नहीं करेगा। अनलेस इट इज ए वेरी यू नो मे बी देर आर सम सब्जेक्ट विच आर इंटरकनेक्टेड, कुछ सब्जेक्ट में इंटरकनेक्शन होता है, जैसे कि ओटी में इंटरकनेक्शन है बट ओबी में इंटरकनेक्शन नहीं है, राइट? सो यू कैन फॉलो द यू नो मे बी मोटिवेशन से आप डायरेक्टली स्टार्ट कर दीजिए, नो प्रॉब्लम, राइट? सिमिलरली इफ यू सी वी डोंट हैव एनी मच इंटरलिंकिंग इन द ऑडिट, कंपनी ऑडिट से स्टार्ट कीजिए डायरेक्टली, राइट? सो रिवर्स इंजीनियरिंग अप्रोच यू हैव टू फॉलो इफ यू हैव टू कवर द सिलेबस इन द लिमिटेड टाइम। और देखिए, इफ यू आर थिंकिंग सर वी डोंट हैव सफिशिएंट टाइम, यू आर इन ए रॉन्ग डिलेमा। इफ यू हैव 90 डेज यूज दिस टाइम इज एनफ। डोंट हैव दिस थिंकिंग that I don't have enough time. If you will have that thinking, you will always be in the anxiety, and rather than investing your energy at the right place, you will just be thinking about overthinking and resulting into unnecessary diversion of your energy into the negative area. Kuch nahi milega usse, right? Time bahut hai, time sufficient hai, if you know how to utilize this. If you waste this, then definitely it is short, right? It will always be short. If you have got the opportunity to write the mains, it's a big opportunity, I'm telling you. Bahut badi opportunity hai. Achhe achhe logo ka prelims clear nahi ho raha hai. Prelims is a big hurdle. Agar aapne prelims clear kiya hai, to gold ko thank you bolo. Teacher ki help lo. Aur apne aap ko life ka best performance do. It should be the best performance of your life, because this is going to make or break your career in the UPSC. Next 90 days should be the best days of your preparation. Ki ye preparation yaad karke aap yaad karoge ki haan us 90 days ki wajah se mere IAS bana tha. To apni mental limitation se body limitation se bahar aaiye, come out of your comfort zone, don't underestimate yourself. Apne aap ko next level pe leke jaiye. एक्स्ट्रा पढ़िए, कम सोइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, हेल्थ इश्यूज नहीं होंगे। 6 आवर्स सोएंगे ना, हो जाएगा। 6 आवर्स बहुत होते हैं। अपनी बॉडी को जैसे आप हैबिचुअल करोगे वैसे आपकी बॉडी हो जाएगी। एग्जाम से पहले ज्यादा सोइएगा, उस समय हेल्थ अच्छी रखनी है, बट अभी तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अभी चल जाएगा, अभी एंग्जाइटी मेंटल प्रेशर नहीं लेना है। बाद में एग्जाम के पास आके अपने आप होता है, उस समय देखेंगे क्या करना है। आर यू विद मी एवरीवन? So overcome your mental limitation, कि सर नहीं हो सकता, हो सकता है इसी अटेम्प्ट में हो सकता है, और हर किसी को उतना ही टाइम मिलेगा जितना आपको मिल रहा है। Everyone is getting same time, equal time, whatever you are getting. It is not that you have less time or extra time. And if you think that you are already very well prepared, you are under a wrong notion. अगर आपको लगता है सर मैं तो लास्ट ईयर 250 लेके आ गया था, इस बार तो 250 मेरा कंफर्म है, गारंटी से बोल रहा हूं, अगर आपने गारंटी लिया तो 250 का 210 बन जाएगा। जैसे ही ओवर कॉन्फिडेंस हुआ गया, सिंपल, राइट? सो इफ यू आर ए वेटरन, डोंट बी एरोगेंट, डोंट बी टू डोंट टेक थिंग्स अ ग्रांटेड, और अगर आप फ्रेशर हो तो डोंट बी अंडर कॉन्फिडेंट, हो जाएगा। सफिशियंट टाइम है, सही से यूटिलाइज कीजिए। एवरी अटेम्प्ट इज ए फ्रेश अटेम्प्ट, हर एक अटेम्प्ट अपने आप में नया अटेम्प्ट है, फ्रेश एनर्जी के साथ में लगिए, राइट?
So follow the reverse engineering approach. 70% PYQ repeated themes से focus कीजिए, right? इससे आपको 80% marks मिलेंगे. 80% marks ऐसे questions पे लेके आइए. ऐसे questions पे best interlinking कीजिए, best example लिखिए, best diagram दीजिए, best content आपका होना चाहिए. Powerful quotation लिखिए, powerful statement लिखिए. एग्जामिनर के माइंड में जो फर्स्ट इंप्रेशन होना चाहिए वो आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन थीम से जाना चाहिए, क्योंकि 70% तो क्वेश्चन वहीं से आने वाले हैं. पेपर 70% प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ही बनेगा, तो वहां पर हम अपना बेस्ट कंटेंट लिख करके आएंगे, राइट? नाउ थर्ड इज क्वालिटी एनरिचमेंट. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट इफ यू वॉन्ट टू कवर द सिलेबस. डोंट टारगेट एवरेज मार्क्स, you should target extra marks. Sir, how will I get extra marks as compared to my peer? Sir, मुझे बस ये बता दो. और उसका तरीका है quality enrichment. कोई shortcut नहीं है UPSC, कोई shortcut नहीं है. It is a very fair process. अगर आप due process को follow करेंगे हो जाएगा, right? Now, so we have discussed the syllabus coverage strategy, okay? कि क्या subject order होना चाहिए, क्या माइक्रो टॉपिक पे एम्फेसिस होना चाहिए, और क्वालिटी एनरिचमेंट क्या होगा, दैट आई विल टू टेल यू इन द नेक्स्ट स्लाइड. ओके, एनी क्वेश्चन सो फार प्लीज टेल मी. कोई सवाल आपके मन का हो प्लीज बताइए. एंड आर यू लिसनिंग विद केयरफुली और नॉट, प्लीज रिस्पॉन्ड. आई जस्ट वॉन्ट टू लिसन, आई जस्ट वॉन्ट टू हियर फ्रॉम यू दैट यू आर विद मी. आप सब लोग मुझे अच्छे से सुन रहे हैं. कीप इंटरेक्टिंग, कीप पार्टिसिपेटिंग. ओके, okay, very good. Thank you for responding. Now, next is quality enrichment. Sir, quality enrichment कैसे करें? Okay, सबसे पहले सवाल आपके मन में आएगा, सर क्या quality enrichment time taking नहीं होगा? सबसे पहला सवाल मन में आता है, सर क्वालिटी एनरिचमेंट टाइम टेकिंग तो नहीं होगा? देखिए, फ्रॉम माय एक्सपीरियंस आई कैन टेल यू, क्वालिटी एनरिचमेंट टाइम टेकिंग नहीं होगा अगर आप सही अप्रोच फॉलो करोगे तो. इफ यू फॉलो द वेरी मैकेनिकल अप्रोच तो प्रॉब्लमेटिक हो सकता है, बट इफ यू बिकम अलर्ट, आप अलर्ट होकर काम करो तो हो जाएगा, राइट? सो फर्स्ट इज आपको सिर्फ 10% टोटल टाइम को क्वालिटी एनरिचमेंट में एलोकेट करना है. अभी से अपने टाइम का 10% टाइम निकाल दीजिए क्वालिटी एनरिचमेंट के लिए, ठीक है? आपके पास 10% टाइम कम है आप ये मान के चलिए, और वो टाइम आपको क्वालिटी एनरिचमेंट में देना है, क्योंकि वहां से आपके 20% एक्स्ट्रा मार्क्स आने वाले हैं. 10% एक्स्ट्रा मेहनत और 20% एक्स्ट्रा मार्क्स. That means, अगर आपके पहले 250 आते तो अभी कितने आएंगे? 300. वर्थ है? यस, वर्थ है. टाइम एक्स्ट्रा चाहिए? नहीं चाहिए. मैकेनिकल अप्रोच फॉलो नहीं करेंगे, जितना टाइम पहले था उतना ही टाइम लगाएंगे, थोड़ा ज्यादा अलर्ट हो जाएंगे, ज्यादा कॉन्शियस होकर पढ़ेंगे, राइट? इट इज डूएबल. ओके सर, जरूरत क्या है सर इसकी? व्हाट इज द नीड? फर्स्ट ऑफ ऑल, मोनोटोनस कंटेंट को खत्म करना है, राइट? व्हाट इज द मीनिंग ऑफ दिस? मोनोटोनी कहां पे आ सकती है? सर अगर आप कंटेंट को एनरिच नहीं करोगे आपके आंसर में मोनोटोनी आएगी. कंटेंट एनरिच नहीं करोगे आपको पढ़ने में मोनोटोनी आएगी. कंटेंट एनरिच नहीं करोगे शॉर्ट नोट्स बनाने में मोनोटोनी आएगी. सेम कंटेंट नहीं चलेगा, राइट? सेकेंड, दिस डाइवर्सिफाइड कंटेंट मीन्स एक्स्ट्रा मार्क्स. 10% एक्स्ट्रा टाइम, 20% एक्स्ट्रा मार्क्स. सिंपल सिंपल, राइट? नाउ कम्स द टूल्स. सर टूल्स क्या होंगे? सर क्या टूल्स होंगे, कैसे करेंगे सर इसको? सबसे पहले, फर्स्ट ऑफ ऑल, स्टार्ट यूजिंग द थिंकर्स नेम. थिंकर्स नेम का सहारा लीजिए, बिकॉज दैट विल गिव द क्रेडिबिलिटी. पेपर वन में भी फाइनेंशियल मैनेजमेंट डेफिनेशन याद कीजिए, थिंकर का नाम याद रखिए.
जैसे हम कोहिलो की डेफिनेशन याद करते हैं FM के अंदर, कोस्टिंग के अंदर सीमा की डेफिनेशन याद करते हैं. मे बी इन सम एरियाज इट इज नॉट अवेलेबल, जैसे ऑडिट में डेफिनेशन ज्यादा अवेलेबल नहीं होंगी, बट मोस्टली दे आर गिवन बाई द अकाउंटिंग स्टैंडर्ड बोर्ड, ICAI देगा. तो सोचिए, कॉमन सेंस ऑन रखिए, हर एक सब्जेक्ट में कुछ ना कुछ ऑथेंटिक सोर्स है, वो सोर्स को आप यूज कीजिए, उस थिंकर का नाम लिखिए, एंड ट्राई टू ऑप्टिमाइज, डोंट ट्राई टू बी परफेक्ट. आई एम नॉट सेइंग कि आप परफेक्ट हो जाइए, यू शुड ऑप्टिमाइज योर प्रिपरेशन. दैट मीन्स जितना याद हो अवेलेबल टाइम में कीजिए, भूल गए याद रहेगा तो एग्जाम में लिख के आ जाएंगे, और याद रहेगा, आपका माइंड बहुत पावरफुल है. डोंट ओवरथिंक, सर कैसे याद होगा, आपके माइंड का काम है भाई, वो प्रिलिम्स क्लियर हो गया ना, आपको उम्मीद थी नहीं थी ना, डामाडोल मामला था, क्लियर हो गया एग्जाम, कॉन्फिडेंट रहिए अपने ऊपर. मोस्ट ऑफ द पीपल आर नॉट कॉन्फिडेंट इन द प्रिलिम्स, बट दे गेट द रिजल्ट ऑफ पॉजिटिव. सो इट शोज कि आप जितना सोच पे सकते हैं अपने बारे में उससे ज्यादा पावरफुल हैं, आपका माइंड उससे ज्यादा पावरफुल है, राइट? सो थिंकर डेफिनेशन, थिंकर नेम यूज कीजिए, कुछ न्यू डेफिनेशन याद कीजिए. वन डेफिनेशन फॉर वन कॉन्सेप्ट, एंड आई विल से मैक्सिमम 50 डेफिनेशन फॉर एंटायर पेपर टू, 20 डेफिनेशन फॉर पेपर वन. अगर एक दिन में एक डेफिनेशन तो काम हो गया, मार्क्स बढ़ गए आपके, राइट? न्यू डायग्राम्स, कॉन्सेप्ट रिमेन सेम बट न्यू डायग्राम्स, एंड आई विल गिव यू. सर कहां से मिलेगा? मैं दूंगा आपको, ऑथेंटिक सोर्स से दूंगा. सिर्फ एक बुक फॉलो नहीं करूंगा, 10 बुक फॉलो करूंगा. इट विल बी क्रेडिबल. इट इज नॉट जस्ट रिप्रेजेंटिंग द सेम डायग्राम इन अनदर फॉर्मेट. नो, दैट इज नॉट व्हाट आई एम सेइंग. ओके, वट एवर आई एम सेइंग, आई एम रियली मीनिंग इट. मैं आपको सही एक तरीका बता रहा हूं, मैं आपको चीजों में थोड़ा थोड़ा चेंज करना है, हल्का हल्का चेंज करना है. ओके, लेट मी शो यू. ओके, मैं आपको शो करता हूँ. टुडे आई वॉज टीचिंग द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट. सो इन द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, हाउ वी कैन डू द सिंपल इनोवेशंस. कैसे करेंगे सर? एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी है, सेम मेहनत से आपको एक्स्ट्रा रिजल्ट लेके आना है, राइट? सो फॉर एग्जाम्पल, इन द सिलेक्शन प्रोसेस, दिस इज द डायग्राम. ओके, अब ये डायग्राम सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है, राइट? ओके, आई थिंक इट इज नॉट शेयर्ड इन द जूम, जस्ट गिव मी सम टाइम. Okay, in case you are not able to see on the Zoom, please see the camera, okay? See the camera footing. There you can see it, okay? Camera aap dekh payenge. I'm not able to share on the Zoom, I don't know how to do that. So, like steps in selection process, okay? This is like, here we will show external environment. External environment is there. Internal environment hoga. इंटरनल एनवायरमेंट के अंदर में हम स्टेप शो करेंगे, स्टेप वाइज. प्रिलिमिनरी इंटरव्यू टेलीफोनिक या रोबोटिक हो सकता है, सिलेक्शन टेस्ट एबिलिटी और पर्सनैलिटी हो सकता है, एम्प्लॉयमेंट इंटरव्यू मे बी मल्टीपल राउंड्स, रेफरेंस एंड बैकग्राउंड चेक. ओके, पास्ट एम्प्लॉयर से करेंगे, सिलेक्शन डिसीजन येस और नो. सो वी कैन जस्ट इलाबोरेट दिस डायग्राम इन सिंपल वर्ड्स. ओके, जो यहाँ पर हर एक स्टेप पे, एट एवरी स्टेप दे विल बी सम रिजेक्शन, तो उसमें वो आ जाएगा आपका रिजेक्टेड कैंडिडेट्स में. This diagram is self-speaking. No need to explain it further. Explain करने जगह पे just give one more example. ठीक है, आप क्या करते हैं normally कि एक diagram उठाते हैं, उसको explain करते जाते हैं. What I'm saying is कि आप उस diagram को self-explanatory बनाइए और next उसमें example दे दीजिए. Indian Railway Assistant Station Manager. What is the recruitment process of Indian Railway Assistant Station Manager? So first is the written exam, second is the psychological aptitude test, third is the personal interview, fourth is the document screening, fifth is the medical exam, and sixth is the appointment letter.
Whenever you give the real life example, it adds the credibility in your answer. It makes your answer different from others. It makes the less content more powerful. Are you with me, everyone? मैंने कुछ नहीं किया, मैंने कुछ आपको कुछ हाई कंटेंट नहीं दिया कि आपको याद नहीं रहेगा. मैंने सिर्फ बोला कि जो चीज आप लैंग्वेज में लिखने जा रहे थे उस चीज को आप डायग्राम में एक्सप्लेन कर दीजिए, डायग्राम को थोड़ा सेल्फ एक्सप्लेनेटरी बना दीजिए और साथ में रियल लाइफ एग्जांपल ऐड कर दीजिए. आर यू विद मी एवरीवन? ओके, क्वालिटी एनरिचमेंट की स्लाइड नहीं शो होगी. ओके, लेट मी शेयर इट नाउ. ओके, जस्ट गिव मी फ्यू सेकंड्स. Okay, you can see this now. You can see this, okay? Visible? So this is a selection process diagram. Okay, here we can see there is external environment. There is external environment. There is internal environment. Then in the internal environment, there is step one, preliminary interview, which can be telephonic or robotic. Selection test, ability or personality test. Employment interviews may be multiple round, structured and unstructured stress, reference and background check, selection decision, physical and medical test, job offer accepted or rejected, employment contract. Okay, and at every step there can be rejection, it will be rejected candidates. Aap isko banayenge, you will make this diagram, no need to explain this. Okay, right, no need to explain this, isko explain karne ki zarurat nahi hai, but आप वैल्यू एडिशन करेंगे एग्जाम्पल ऐड करके. आपने जो यहां पे टाइम सेव किया उसको आप एक एग्जाम्पल ऐड कर देंगे, राइट? तो आपको एक्स्ट्रा पढ़ना नहीं है. दीज आर ऑल वेरी यू नो इजी टू रिमेंबर एग्जाम्पल्स. इंडियन रेलवे असिस्टेंट स्टेशन मैनेजर, वहां पर हमने स्टेप वाइज शो किया हुआ है कि क्या उनके स्टेप्स होते हैं. और आप यूपीएससी का लिख सकते हैं. आपको याद नहीं आ रहा तो यूपीएससी का सिलेक्शन प्रोसेस लिख दीजिए. पहले नोटिफिकेशन आएगा, प्रिलिम्स टेस्ट होगा, मीन्स होगा, इंटरव्यू पर्सनैलिटी टेस्ट होगा, इंटरव्यू मेडिकल टेस्ट होगा, जॉब ऑफर लेटर आएगा और आपका एक्सेप्ट करोगे तो अपॉइंटमेंट मिलेगा. यूपीएससी रिक्रूटमेंट प्रोसेस लिख दीजिए, यूपीएससी सिलेक्शन प्रोसेस लिख दीजिए, राइट? सो इट इज ऑल कॉमन सेंस. आपको कुछ ऐसा नहीं है कि आपको एक्स्ट्रा मार्क्स लाने के लिए बहुत ज्यादा एक्स्ट्रा बुक्स पढ़नी पड़ेंगी. जस्ट कॉमन सेंस को ऑन रखना है आपको और मल्टीपल वे में सेम चीज को ज्यादा एनरिच फॉर्मेट में दिखाना है आपको. आपको ये शो करना है कि भाई मैं जानता हूं बेसिक चीजें, मैंने डायग्राम में शो कर दी हैं और मुझे रियल लाइफ का भी नॉलेज है, वो मैं आपको एग्जांपल दे देता हूं. मार्क्स बढ़ेंगे कि नहीं बढ़ेंगे, प्लीज टेल मी. अर्लियर इफ यू आर थिंकिंग कि सर सिलेक्शन स्टेप, सिलेक्शन प्रोसेस के स्टेप लिख देता हूं दो पेज में, तो क्या फायदा? मैंने वन एंड हाफ पेज में आपको सेम चीज आंसर करा दिया मैंने आपको with real life cases. Yes or no, everyone? This is all self-explanatory. No need to explain again and again, okay? Now let's come back to powerful statements. Sir, powerful statement kya hoti hai? What is a powerful statement? Basically, it is different from the quotation. Quotation is like we are linking some saying with the topic. Powerful statement is like you use some very effective words for emphasizing certain dimension. For example, if we want to show the importance of hiring process, so we can use some very effective words
which are said by some HR manager in some interview. No need to remember the HR manager name, but that statement we can quote, right? Next is real life case studies. Sir, real life case studies kya hongi? Again, I will show you from the HRM. Main aapko HRM se show karunga. Abhi mere paas mein slides usi ki available hain instantly, so I can show you that instantly. Otherwise, I'll post more things on the Telegram. Aap wahan pe check kar sakte hain, right? जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इफ वी आर रीडिंग द टॉपिक ऑफ जॉब परव्यू, तो जॉब परव्यू में IIM अहमदाबाद का एग्जाम्पल डालेंगे. हाउ IIM अहमदाबाद इज एक्चुअली गिविंग द रियलिस्टिक जॉब परव्यू, राइट? देन अगेन इन द टॉपिक्स, द बेसिक टॉपिक्स, फॉर एग्जाम्पल ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. सर, ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग में क्या एग्जाम्पल हो सकता है? लॉट्स ऑफ एग्जाम्पल्स आर देयर, राइट? वी कैन यूज द रियल लाइफ एग्जाम्पल्स. ओके, like for example significance of human resource planning. Okay, ab significance of human resource planning, this topic came in mains 22, right? Mains 22 mein hamare paas ye topic aaya tha. Mains 22 mein jo topic aaya, agar aap usko mechanical way mein likhoge, agar aap simple likhoge, okay, it helps in planning, it helps in recruitment, it helps in selection, marks nahi milne wale. 50% marks log khush raho, but एक्स्ट्रा मार्क्स कैसे लेके आने? आई एम टेलिंग यू, यू कैन राइट सिग्निफिकेंस ऑफ ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग असेसिंग फ्यूचर रिक्रूटमेंट रिक्वायरमेंट. ओके, तो हियर यू विल राइट सम एग्जांपल. विप्रो, विप्रो इज यूजिंग स्ट्रेटजिक वर्कफोर्स प्लानिंग एज ए टूल. गूगल इज यूजिंग ट्रेंड एनालिसिस, सिनेरियो एनालिसिस. वालमार्ट इज यूजिंग बॉटम अप अप्रोच एंड रिग्रेशन एनालिसिस. गुड एग्जाम्पल, ऑथेंटिक एग्जाम्पल, कंपाइल्ड फ्रॉम मल्टीपल सोर्सेस. इट इज नॉट अ रैंडम एग्जाम्पल. ओके सर, याद कैसे करेंगे? हाउ विल वी रिमेंबर? हो जाएगा, प्रैक्टिकल चीजें हैं. कभी आप कोई अंदर का कंटेंट मिस कर देंगे तो कंपनी नाम लिख दीजिएगा, दैट विप्रो इज फॉलोइंग ए वेरी गुड एचआर प्लानिंग स्ट्रेटजी. सिंपल. रियल लाइफ में आइए, ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट इज अ वेरी वेरी इवॉल्विंग डिसिप्लिन. सेपरेट MBA होता है HR के ऊपर. सो व्हाई आर वी स्टक कि HR में पेपर मार्क्स नहीं आ सकते? HRM हैज द हाईएस्ट पोटेंशियल, आई एम टेलिंग यू. एंड UPSC इज ऑल्सो फोकसिंग ऑन द ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, राइट? सिमिलरली ऑप्टिमम यूटिलाइजेशन ऑफ अवेलेबल ह्यूमन रिसोर्स एज पर द पॉलिसी ऑफ बाटा, राइट? नेक्स्ट वी कैन गिव द एग्जाम्पल डेवलपिंग ट्रेनिंग एंड रिट्रेनिंग प्रोग्राम्स बेस्ड अपॉन द ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. लाइक HDFC बैंक इज मेकिंग फ्यूचर बैंकर्स प्रोग्राम इन एसोसिएशन विद द मणिपाल ग्लोबल अकेडमी टू ट्रेन द ग्रेजुएट फॉर द जॉब्स इन द बैंक. NTPC लिमिटेड इज हैविंग द पावर मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट. अशोक लीलैंड, महिंद्रा, वोल्वो, दे आर हैविंग द ड्राइवर ट्रेनिंग स्कूल्स. उनको पता है, दे नो कि फ्यूचर में मैन पावर शॉर्टेज होने वाला है, तो दे आर हैविंग देयर ओन ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स. कि जो मैन पावर उनको चाहिए उसके लिए वो डिग्री कोर्स चलाते हैं जिससे कि सफिशिएंट मैन पावर अवेलेबल रहे. ओके, दिस इज वेरी वेरी इंटरेस्टिंग थिंग विच यू कैन यूज. ओके, एंड आई एम गिविंग यू मल्टीपल एग्जाम्पल. आप एक एग्जाम्पल याद रख लीजिए, 3 एग्जाम्पल याद रखने की जरूरत नहीं है, एक एग्जाम्पल तो याद रख सकते हैं ना. NTPC, HDFC, अशोक लीलैंड बहुत फेमस कंपनीज हैं, एक एग्जाम्पल तो याद कर सकते हैं ना. कैसे याद करेंगे? अलग से डायरी बना लेंगे बाद में एग्जाम से, जस्ट पहले डायग्राम पढ़ के जाएंगे, नई डेफिनेशन पढ़ के जाएंगे, नया एग्जाम्पल पढ़ के जाएंगे. बेसिक कंटेंट तो सब लोग लिख के आएंगे, हम ये भी लिख के आएंगे, हमारे मार्क्स दूसरों से ज्यादा आएंगे. आर यू विद मी एवरीवन? यस और नो? मैंने बोला है कि ज्यादा समय नहीं लगाना है आपको. इफ यू इन्वेस्ट मोर टाइम इट इज डेंजरस. इन सेम टाइम वी हैव टू इंक्रीज द मार्क्स, एंड दैट इज वाई वी आर सेइंग इट इज अ न्यू अप्रोच विदाउट डिस्ट्रैक्टिंग योर सेल्फ फ्रॉम GS. क्योंकि GS में मार्क्स नहीं आएंगे तो कॉमर्स का मार्क्स लाने का क्या फायदा? GS में भी मार्क्स लेके आने हैं, रैंक लेके आनी है आपको. अल्टीमेटली आवर पर्पस इज गेटिंग द टॉप रैंक, और टॉप रैंक इज पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ ऑप्शनल. ऑप्शनल की मदद से ही ये पॉसिबल है, राइट? नाउ सिमिलरली फॉर्मुलेटिंग कंपनसेशन पॉलिसीज, इट इज ऑल्सो बेस्ड अपॉन द ह्यूमन रिसोर्स प्लानिंग. वी कैन गिव द एग्जाम्पल ऑफ डिजिटल बैंकिंग, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन 4.0, राइट? गेनिंग कॉम्पिटेटिव एडवांटेज, द वर्क हार्ड प्रोग्राम ऑफ व्हील, एस, एज. अब मुझे बताइए, अगर आपने इसमें से 20% कंटेंट भी लिख दिया, ज्यादा नहीं लिखना आपको, 20% लिख दीजिएगा,
तो 20% मार्क्स तो बढ़ेंगे, गारंटी से बोल रहा हूँ मैं, गारंटी से। आप इसको सेशन को रिकॉर्ड करके हम रखेंगे और आप मुझे बताइएगा एक साल बाद कि आपने यूज़ किया और मार्क्स आपके बढ़े कि नहीं बढ़े, राइट? सो दिस इज द वैल्यू एडिशन व्हिच आई एम टॉकिंग अबाउट, रियल लाइफ केस स्टडीज। सिमिलरली कोटेशंस, कोटेशन सिंपल कोटेशंस बट वेरी पावरफुल कोटेशन, ओके? जैसे कि फॉर एग्जाम्पल इन द यू नो एचआरएम ओनली, अभी एचआरएम की बात करें तो एचआरएम ही कर लेते हैं, ठीक है? हमारे पास रिक्रूटमेंट चैप्टर है, ओके? देयर इज अ चैप्टर ऑफ रिक्रूटमेंट। अब चैप्टर ऑफ रिक्रूटमेंट में वी हैव वन कोटेशन गिवन इन द स्टडी मटेरियल। स्टडी मटेरियल के अलावा आई ऑल्सो गेव वन मोर कोटेशन विच इज वेरी इजी टू रिमेंबर, दिस यू कैन यूज, ओके? वाटर वाटर एवरीवेयर, नॉट ए सिंगल ड्रॉप टू ड्रिंक, बाय सैमुअल टेलर। थिंकर का नाम भूल जाएंगे कोई प्रॉब्लम नहीं, टेलर तो याद रहेगा ना, सैमुअल टेलर, एस टेलर लिख देना, राइट? वाटर वाटर एवरीवेयर, नॉट ए सिंगल ड्रॉप टू ड्रिंक, सेम कोटेशन यू कैन यूज इन एनवायरमेंट, सेम कोटेशन यू कैन यूज हियर, ओके? इट्स सिंपली सेज कि वी हैव लॉट ऑफ पीपल हु आर अवेलेबल टू वर्क बट दे आर नॉट एम्प्लॉयबल, दैट इज वाई वी नीड सुटेबल रिक्रूटमेंट एंड हायरिंग प्रोसेस। We need suitable recruitment and selection strategy. We have to link this quotation with the concept. हमें उसको concept से link करना है, right? This is what I am saying using the simple quotation, right? And next is facts. कुछ data facts याद करेंगे हम लोग. Again, very simple example. Okay? अभी मैं इसी में से आपको देता हूँ, like this. If we have to tell what is the importance of recruitment plan. तो हम लिखेंगे एज पर द रिसेंट लंडन रिस्क इंडेक्स बाय लियोइड, लिस्टेड टैलेंट, इट्स लिस्टेड टैलेंट एंड स्किल्स शॉर्टेज एज द नंबर टू रिस्क फेसिंग बिजनेस टुडे एंड लॉस ऑफ कस्टमर बीइंग द नंबर वन। अगर आपको ऐसा कंटेंट मिल जाए, ओके, ये कंटेंट बहुत ही ऑथेंटिक रिसर्च पेपर से लिया गया है, ह्यूमन रिसोर्स की रिपोर्ट से लिया गया है, अच्छी बुक से लिया गया है, दिस इज नॉट ए वेरी रेंडम कंटेंट, ये मेरा बनाया हुआ नहीं है, ये ह्यूमन रिसोर्स की रिपोर्ट्स हैं, टॉप मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स की रिपोर्ट्स हैं। आर यू गेटिंग माय फ्रेंड्स एवरीवन? सो सर याद रखना पॉसिबल है क्या? यार देखिए मैं वही बोल रहा हूँ, 20% तो याद रहेगा ना, पढ़ के जाओगे तो। आपके फ्रेंड जो उसको फॉलो नहीं कर रहा उसको याद नहीं, उसको तो कुछ भी याद नहीं रहेगा इसमें से, आपको 20% याद रहेगा। आपको अपने कॉम्पिटिटर से आगे निकलना है बस, एग्जाम में बस यूपीएससी का यही खेल है, आपको दूसरों से बेटर परफॉर्म करना है, परफेक्ट नहीं बनना है। टाइम आपके पास भी और उनके पास भी लिमिटेड है, बट आपके पास में ज़्यादा ज़्यादा डाइवर्सिफाइड कंटेंट है, क्वांटिटी नहीं क्वालिटी आपके पास बेटर है, सो यू कैन यूज दिस कंटेंट, ओके? सिमिलरली इन एवरी सब्जेक्ट, ओके, देर इज सम कंटेंट, ओके? सो क्वालिटी एनरिचमेंट आई एम एम्फसाइजिंग अगेन, अगर आपको मोनोटोनी ब्रेक करनी है, कंटेंट डाइवर्सिफाई करना है, तो प्लीज यूज द थिंकर नेम, डेफिनेशंस, डायग्राम्स, पावरफुल कोटेशंस, स्टेटमेंट्स, रियल लाइफ केस स्टडीज, कोटेशंस। और ये सब करने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं डालना है, अवेलेबल टाइम में से 10% टाइम निकालना है और आपको 20% एक्स्ट्रा मार्क्स लेके आने हैं। दिस इज द कंटेंट एनरिचमेंट, क्वालिटी एनरिचमेंट। नेक्स्ट कम्स सब्जेक्ट वाइज हाउ टू इंक्रीज द क्वालिटी। अब देखिए, आई टोल्ड यू वन ऑफ द प्रॉब्लम विच पीपल फेस एंड वी आर नॉट एबल टू ओवरकम इज द सेम अप्रोच वी फॉलो इन एवरी सब्जेक्ट, वन साइज फिट्स ऑल अप्रोच। बट हाउ टू एनरिच द क्वालिटी, पेपर वन में फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, सो वी कैन टेक द फैक्ट्स फ्रॉम सम इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स। देखिए फाइनेंशियल मैनेजमेंट इज सो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट, आप अगर कैपिटल मार्केट, मनी मार्केट के बारे में जानते हैं, सारी कैपिटल मार्केट रिपोर्ट्स, कंपनी की जो रिपोर्ट होती है, क्या पीई रेशियो है कंपनी का, कितना डिविडेंड अप्रोच है, क्या ये सब चीजें तो आपको एफएम में वैल्यू एडिशन कराएंगी, थ्योरी में वैल्यू एडिशन कराएंगी आपको, यस और नो? सो रेशियोज, कैपिटल बजटिंग, डिविडेंड पॉलिसी, कैपिटल रिस्ट्रक्चरिंग, ऑल दिस इज हैपनिंग डे इन डे आउट प्रैक्टिकली, और आपको सिर्फ चाहिए ओनली 20-30 एग्जाम्पल। वो एग्जाम्पल आपको दूंगा और आपका एफएम का कंटेंट बेटर बन गया एज कंपेयर टू अदर्स। थ्योरी आंसर लिखेंगे, आपका कंटेंट बेटर होगा। न्यूमेरिकल इज अबाउट एक्यूरेसी एंड गिविंग सम गुड एनालिसिस एंड कमेंट। फाइनेंशियल मार्केट इंस्टीट्यूशंस, कुछ कोर बैंकिंग कॉन्सेप्ट विच आर रिपीटिंग सम न्यू एग्जाम्पल इन द अवेलेबल कंटेंट, ओके? फाइनेंशियल अकाउंट्स, कंपनीज एक्ट के प्रोविजंस याद रखिए, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड नंबर याद रखिए, एनुअल रिपोर्ट्स कुछ की फॉलो कीजिए, हाउ दे आर यूजिंग सम रिपोर्ट। और ये सब काम आपको नहीं करना है, आई विल प्रोवाइड दैट टू यू
If you are a serious aspirant of the mains 23, contact me, I will provide you. Okay? Income tax में आपको section number record करना है, audit और costing, ये आपको theory याद रखना है. यहाँ पर accuracy और completeness, answer should be accurate, it should not be wrong, and it should be complete. Write all the points. Don't even miss out a single point. Okay? This should be the strategy in paper 1. ये paper 1 की strategy होगी. Paper 2, OT में diagrams आप ज़्यादा use कर सकते हैं. Because there are many processes. Indian context को आप touch कीजिए. Historical context को touch कीजिए. Right? और interlinkage कीजिए. Think from the perspective of, okay, how, you know, if you're writing the answer of centralized and decentralization, link it with the Fayol, link it with the Urvik. If you're writing the answer of organization structure, try to link it with the some thinker. Paper 2, OB, if you're writing the answer of, say, personality, try to link it with the HRM selection process. If you're writing the answer of selection process of HRM, try to link it with the personality, the motivation, the leadership quality. तो connect कीजिए, interlinking कीजिए. Content नहीं बढ़ाना है, content same रहेगा, but approach of thinking has to be changed. और सिर्फ 10% content आपको change करना है. 10% content में enrichment show करना है. आपका answer 20% extra marks देगा, right? So real life example in OB. OB के अंदर बहुत example मिलेंगे, HRM के अंदर बहुत example मिलेंगे. जैसे मैंने आपको शो किया HRM में, वैसे ही OB में बहुत सारी stories हैं. For example, organization culture, Facebook की culture कैसे develop हुई, toxic culture of any organization, Satyam का कैसे end हुआ, okay? Leadership, what are the leadership practices followed by top companies and how the leadership is crashing in some of the organizations. All practical example, हम सब लोग discuss करेंगे. OB, HRM, these are the two very very good area where you can drastically boost the marks. देखिए सभी subject में मत जाइए. OT में बहुत ज़्यादा scope नहीं है examples का, लेकिन diagrams का scope है, accuracy का scope है, thinkers का interlinking का scope है, right? IR में IRO की report. This is the subject wise quality enrichment strategy. Okay? Next comes, sir, how to use the past year solutions? Sir, solutions तो available हैं, but sir, कैसे use करें? तो ये solutions हम लोग provide कर रहे हैं आपको. इसको use करने के लिए सबसे पहले numerical में बहुत काम आएंगे, because when you are solving, you get stuck. तो वहाँ पर आप अपने answer को cross check कीजिए. क्या treatment आपने mistake की? Then theory में, it will help you consolidate the points, fill the gaps. There are many dimensions, जैसे कि हमारा FMI का solution है, financial markets and institutions का. तो वहाँ पर कुछ कोर एरियाज हैं जो आपको नॉर्मली कंटेंट में नहीं मिलते हैं, तो वहां से हम प्रीवियस क्वेश्चन से उसको फटाफट से रिवाइज करेंगे और अपने कंटेंट को एनरिच करेंगे, राइट? पेपर टू में फिल द गैप्स एंड यू शुड जस्ट थिंक अबाउट द स्ट्रक्चरिंग. सर आप स्ट्रक्चरिंग देखिए, आप अपने आंसर की स्ट्रक्चरिंग कैसे इंप्रूव करेंगे, हाउ विल यू इंप्रूव द आंसर स्ट्रक्चरिंग. ओके, आई विल शेयर द पीपीटी विद यू ऑन द टेलीग्राम चैनल. ओके, आई होप ऑल ऑफ यू आर ऑन द टेलीग्राम चैनल. If not, then contact our team, okay, or ask me, I will share the Telegram channel link in the chat box, okay? So, PYQ solutions, paper 1 mein bahut kaam aane wale hain, aur paper 2 mein bhi aapko bahut kaam aane wale hain. It will drastically increase your confidence, aur aapko revision bhi ho jayega isse, right? Next is, sir, practice kaise kare? Answer writing kaise kare? For answer writing, first, you have to focus on the answer structuring. Sir, answer structuring mein kaise karenge? Introduction, 10% length, 10% of the word limit. Body, 80%. Conclusion, 10%. In body, you will separately write the subheading. Subheading ko separately likhenge. And you will use the same word which have been used in the क्वेश्चन लैंग्वेज. जो वर्ड्स क्वेश्चन की लैंग्वेज में यूज किए गए हैं, सेम वर्ड्स को आप लोग यहां पे यूज करेंगे, राइट? नाउ सेल्फ स्पीकिंग आंसर. आंसर शुड बी सेल्फ स्पीकिंग. आंसर जो है वो अपने मुंह से बोले, ऐसा होना चाहिए. वी हैव टू मेक योर आंसर प्रेजेंटेबल. ओके, फॉर दैट द बेसिक्स यू हैव टू फॉलो. फर्स्ट ऑफ ऑल, यू हैव टू आंसर एवरी सब पार्ट थ्रू ए सब सेपरेट सब हेडिंग एंड यू हैव टू अंडरलाइन द 5% कंटेंट. सिर्फ 5% को अंडरलाइन करना है.
Don't underline entire sentence. Only and only the keywords you have to highlight. जो उस टॉपिक के जार्गन्स हैं उसको अंडरलाइन करना है और कुछ आपको लैंग्वेज को हाईलाइट नहीं करना है. एग्जाम्पल्स को हाईलाइट करना है आपको, कीवर्ड्स को हाईलाइट करना है आपको, राइट? देन यू हैव टू एम्फसाइज न्यू डायग्राम्स. जो डायग्राम नया होगा उसको अच्छे से एम्फसाइज कीजिए. कोटेशन को एम्फसाइज कीजिए. इंटरलिंकेज सेट कीजिए. अपने कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को कैपिटल लेटर्स में लिखिए और बॉक्सेस में डालिए टू मेक योर आंसर सेल्फ स्पीकिंग. अपने आंसर को सेल्फ स्पीकिंग बनाना है ना, तो ऑल दिस हैज टू बी डन. ये सब आपको करना होगा. इफ यू हैव टू मेक योर आंसर सेल्फ स्पीकिंग, दिस हैज टू बी डन. ओके, एंड दिस हैज टू बी डन कॉन्शियसली फॉर एवरी पेपर. ओके, देन सर शुड वी राइट डेली आंसर और शुड वी राइट द टेस्ट, सब्जेक्ट वाइज टेस्ट, फुल लेंथ टेस्ट? सो आई विल से ऑन अ डेली बेसिस you should do the previous question structure making and you should write one answer daily. Okay, whatever topic you are reading, just keep solving that in the previous year. Maybe you can solve fully or maybe you will make a structure, just brainstorming karenge, think karenge ki kya quotation likh sakte hain isme. No need to write the entire answer, but be in that zone ki aapki practice chal rahi hai, right? And for that you can use our previous question workbook. We have compiled the previous question workbook in the question cum answer booklet format. Okay, let me show you. So you can see this is a booklet. Okay, previous question booklet hai. Isme humne last 44 year ke questions ko subject wise, topic wise, question cum answer booklet mein dal diya hai, right? लास्ट 5 ईयर के क्वेश्चंस को आप फुल्ली आंसर राइट कर सकते हैं. बिफोर दैट यू कैन वी हैव गिवन द हाफ पेज सो दैट एटलीस्ट यू कैन डू द ब्रेनस्टॉर्मिंग. आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करके आगे बढ़ सकते हैं, राइट? सो दैट इज द अप्रोच यू कैन फॉलो. ओके, आप उस अप्रोच को फॉलो कर सकते हैं. तो डेली बेसिस पे आप जरूर कीजिए, प्लीज. इट इज जरूरी, इट इज मस्ट, कंपल्सरी. ओके, एंड देन राइट सब्जेक्ट वाइज टेस्ट. वी आर स्टार्टिंग द टेस्ट सीरीज दिस वीकेंड. आप सब्जेक्ट वाइज टेस्ट लिखिए और लास्ट में आप फुल लेंथ टेस्ट लिखिए, राइट? नाउ नेक्स्ट इज सर टाइम टेबल क्या होना चाहिए. टाइम टेबल 90 डेज है हमारे पास. वी शुड डिवाइड दिस इनटू 60 डेज, 30 डेज. ओके, एंड देन उसके अलावा वी हैव जीएस एंड ऑप्शनल गैप. ओके, वो अलग है हमारा. तो 60 डेज में फुल वन मैराथन ऑफ द एंटायर सिलेबस. दिस टाइम यू शुड यूज फॉर रिविजन ऑफ द ओल्ड कॉन्सेप्ट, फिलिंग द गैप and consolidating the entire content. आपको ये बहुत अच्छे से करना है, but time bound manner में करना है. Quality should be taken care of because this is the last opportunity. And let me tell you, 60 days is not less time. 60 days कम नहीं है, बहुत enough time है. Okay? And you maintain a small diary. अभी से एक separate diary रखना start कर दीजिए, where you will write the important formula. Okay? Thinkers name लिखेंगे, कुछ रिवीजन के क्वेश्चन नंबर्स लिखेंगे न्यूमेरिकल के, कि सर ये क्वेश्चंस मुझे वापस आके रिवाइज करने हैं. यू हैव टू फॉलो स्मार्ट अप्रोच सो दैट इन द नेक्स्ट रिवीजन यू आर नॉट लाइक यू हैव टू स्टार्ट फ्रॉम जीरो. यू कैन टेक ए क्लू फ्रॉम द पास्ट वर्क दैट यू हैव डन, कि सर लास्ट टाइम मैंने क्या चीज, मेरा वीक पॉइंट थे. तो वो डायरी में आप वीक पॉइंट भी ऐड कर लीजिए, जो आपको लगता है सर ये मेरे वीक पॉइंट है, तो नेक्स्ट रिवीजन में उसको अच्छे से करेंगे, राइट? और कुछ एरियाज जो काफी इंपॉर्टेंट एरियाज हैं, वो भी नेक्स्ट रिवीजन में हम फटाफट से एम्फसाइज करेंगे. नेक्स्ट रिवीजन में वी विल नॉट डू 100%, वी विल डू ओनली सिलेक्टेड रिवीजन. बाकी चीजों को बस ग्लैंस कर लेंगे, आगे बढ़ जाएंगे, राइट? सो यू हैव टू प्रिपेयर दैट रोड मैप फॉर द नेक्स्ट रिवीजन इन द 60 डेज ओनली. योर आई शुड बी ऑन द नेक्स्ट रिवीजन ऑल्सो, कि नेक्स्ट रिवीजन में मेरे पास टाइम कम होगा तो उस टाइम पे मैं इस डायरी से क्वेश्चन नंबर देख करके उसको रिवाइज करूंगा. कोई क्वेश्चन है उसमें कोई एडजस्टमेंट है, उस एडजस्टमेंट को अंडरलाइन करके, मार्क करके, हाईलाइट करके नेक्स्ट टाइम में पूरे क्वेश्चन को नहीं पढ़ूंगा, सिर्फ उस एडजस्टमेंट को मैं पढ़ूंगा, क्योंकि वो सेम क्वेश्चन मैं ऑलरेडी कर चुका हूं, राइट? सो दिस इज द अप्रोच यू हैव टू फॉलो इन द स्मॉल डायरी. छोटी डायरी देखिए, आपको बहुत हेल्प करेगा वो, राइट? एंड लास्ट 30 डेज में फुल वन रिविजन करेंगे. ओके, दिस आई विल डिस्कस अगेन एग्जाम से 30 डेज पहले. वापस से मैं एक सेशन लूंगा जहां पर मैं एक बार फिर से आपको बताऊंगा कि कैसे लास्ट वन मंथ को यूज करना है. अभी आपको सिर्फ फोकस करना है 60 डेज पे, और 60 डेज में भी फोकस करना है नेक्स्ट वन वीक में.
अभी आपके पास में सिर्फ 1 वीक है, कोशिश कीजिए कि 1 वीक में मुझे क्या करना है वो मुझे पता हो, और कुछ आपको ज्यादा सोचना नहीं है, राइट? देन बिटवीन द जीएस एंड ऑप्शनल यू हैव टू फोकस ऑन द 50% की एस्पेक्ट। यहां पर आपको डायरी को रिवाइज करना है और आपको सिर्फ यू नो सिलेक्टेड टॉपिक्स को एक बार आपको उठा करके देखना है। ओके, दिस विल बी द लास्ट रिविजन। ओके, नाउ what are the programs that we are offering? Okay, we have already posted on the Telegram, but let me explain again. Quality enrichment. Okay, so here I will be giving you compilations of good new definitions. Kuch achhe definitions aapko compile karunga main. New diagrams, new examples, कुछ करंट थीम्स करेंगे, राइट? एंड रियल लाइफ केसेस। दिस इज दैट 10% कंटेंट जो आपको मैंने बताया, राइट? अपार्ट फ्रॉम दिस वी हैव द एनरिच्ड स्टडी मटेरियल ऑल्सो। हमारे पास अच्छा स्टडी मटेरियल भी है। ओके, same content is also, you know, most of the new content is available in here also. So I will request ki aap is material ko follow kijiye, aur plus jo value added and compilations hoge isko bhi add kijiyega. And don't worry about sir mujhe yaad rahega hi nahi rahega, yaad rahega, yaad rakhenge aap, mind bahut powerful hai, right? To enrich study material jo hamara hai, from there you will just follow few things. Enrich study material se aap kya follow karenge, let me tell you. From enrich study material you will just follow the diagrams. कुछ tables मैंने दी हुई हैं important topics की, और कुछ मैंने boxes दिए हुए हैं, okay? कुछ quotations दी हुई हैं। आपको A to Z पूरा नहीं पढ़ना है, अगर आप fresher हो तो पूरा पढ़िए, अगर आप fresher नहीं हो तो diagrams, tables, boxes, quotations को add कर लीजिए। This is in addition to this compilation. Compilation अलग है, और ये काफी well researched होगा, अच्छा होगा और काफी वैल्यू प्रोवाइड करेगा। सो डोंट थिंक सर टाइम एक्स्ट्रा लगेगा, टाइम एक्स्ट्रा नहीं लगेगा। अपने अवेलेबल टाइम में से 10% टाइम इसके लिए निकालिए, 90% जो करना है कीजिए, बट 10% टाइम इसके लिए निकालिए, बस आपको एक्स्ट्रा टाइम नहीं देना है, राइट? सेकेंड इज मेंस टेस्ट सीरीज, 8 सेक्शनल टेस्ट, 12 फुल लेंथ टेस्ट, सॉरी 4 फुल लेंथ टेस्ट होंगे, टोटल 12 टेस्ट हो जाएंगे, राइट? एंड प्लस प्रीवियस क्वेश्चन वर्कबुक फॉर डेली आंसर राइटिंग। तो आपको हमने इंटीग्रेट किया है कि आप डेली भी आंसर लिखिए, डेली भी आंसर लिखिए प्रीवियस क्वेश्चन के, फिर आप 8 सब्जेक्ट वाइज टेस्ट भी लिखिए और 4 फुल लेंथ टेस्ट भी लिखिए। इससे ज्यादा आप कर नहीं पाएंगे, कोई फायदा नहीं है आपको ज्यादा इधर उधर जाने की, इससे ज्यादा आपके पास में स्कोप है ही नहीं, ठीक है? दिस इज द मेन टेस्ट सीरीज। एंड थर्ड प्रोग्राम दैट वी आर हैविंग इज द PYQ सॉल्यूशंस ऑफ लास्ट 44 ईयर्स। इसके लिए वी आर हैविंग द बुक्स विच आर बींग रिलीज इन द फर्स्ट फेस्ड मैनर। आपको शेड्यूल मिल जाएगा, आप सॉल्यूशंस को यूज कर सकते हैं न्यूमेरिकल कंपेयर करने के लिए और थ्योरी में वैल्यू एडिशन करने के लिए, पॉइंट्स को कंसोलिडेट करने के लिए। सो दीज आर द प्रोग्राम्स एंड दीज आर स्टार्टिंग, द एडमिशन आर गोइंग ऑन, मैनी पीपल हैव ऑलरेडी गॉटन द एडमिशन। ओके, एंड फॉर दोज पीपल हु आर वेरी वेरी सिंसियर, प्लीज कॉन्टैक्ट आवर टीम, ओके, and we will support you. You can contact our team on this email ID, contact@didemy.com, and call on this number, and you can set up a free counseling with me separately, 1-to-1. My team will connect you with me, okay? Now, open to your queries. First of all, I want to ask you, what did you learn from this session? Aapne is session se kya sikha? And secondly, I want to know if you have any further queries regarding anything, I will be more than happy to support you. Okay, the schedule of mains test series, we are starting from 18th June, first batch hamara 18th June se start ho raha hai, OT, then 25th June, every Sunday hamara test hoga, OB ho jayega, like this, then FM hoga, then coasting plus audit hoga. So next 4 week ka schedule ye ho gaya aapka, accordingly you can follow, okay? OT we are starting, then OB, then FM, then coasting and audit, okay? Rahul Lohia, very good. PYQ pe focus, enrichment is difference between ordinary and extraordinary. Very good, very good.
Absolutely. See, I'm saying simple thing. If you know how to utilize the available time, then you don't have to worry about the extra marks. आपको available time में से ही 10% extra efficiency लेके आनी है. 10% extra efficiency से आपको 20% extra marks मिलेंगे. Otherwise, you might have to go for another one more attempt. उसका क्या फायदा? बताइए. Right? God has given this opportunity to write the mains. This in itself is a great opportunity. वापस से mains लिखने का मौका मिले ना मिले. We never know. तो जो करना है इसी बार करना है. बार बार नहीं करना है. ठीक है. ओके. एनी फर्दर क्वेश्चन? एनी वन? प्लीज से येस और नो सो दैट आई कैन कंप्लीट द सेशन फ्रॉम माई साइड. विल दीज करंट अफेयर्स? ओके. करंट अफेयर्स देखिए. करंट अफेयर्स में क्या होता है? वाट एवर न्यू टॉपिक्स आर देयर दैट आई विल प्रोवाइड. इफ देर आर सम न्यू रिपोर्ट समथिंग दैट आई विल प्रोवाइड. ओके. सब कुछ मिलेगा इस प्रोग्राम में. ये प्रोग्राम में पूरी जान लगा देंगे हम, क्योंकि ये प्रोग्राम आपके मार्क्स लाने के, आपके करियर का सवाल है. इस प्रोग्राम में हम लोग बहुत ऐसा नहीं करेंगे कि ये मिलेगा आपको ये नहीं मिलेगा. सब कुछ लगाएंगे इसमें. ठीक है. दिस इज अ कंबाइंड प्रोग्राम एक्चुअली. राइट. दिस इज टारगेट 320 प्रोग्राम वेयर यू गेट क्वालिटी एनरिचमेंट, यू गेट पीवाईक्यू सॉल्यूशन एंड यू गेट मेंस टेस्ट सीरीज. एनरिच्ड मटेरियल इज अवेलेबल सेपरेटली, बट उसको भी आपको एक रीजनेबल कॉस्ट पे लगा देंगे. डोंट वरी अबाउट दैट. ओके. बट इट इज अवेलेबल ओनली फॉर मेंस 23 पीपल. ओके. मेंस 23 का एडमिट कार्ड दिखाना होगा आपको. हम स्पेशल प्रेफरेंस देना चाहते हैं. मेंस 24 वालों के लिए भी अवेलेबल होगा आपको. आप बता दीजिए मेंस 24 वाले हैं तो अकॉर्डिंगली आपको भी सपोर्ट करेंगे हम लोग. ओके. व्हाई हाफ पेपर टू एंड हाफ आफ्टर पेपर वन टेस्ट? ओके. देखिए, बिकॉज देखिए क्या होता है ना कि अगर आप सिर्फ एक पेपर करते रहते तो मोनोटोनस हो जाता है. तो हमने सोचा कि पहले आप पेपर वन में थोड़ा कॉन्फिडेंस ले लीजिए 50% का, फिर पेपर टू में ले लीजिए, फिर पेपर वन पे आ जाइए, फिर वापस से पेपर टू पे जाएंगे HRM IR में. ठीक है. फिर वापस से बाकी पेपर टू में जाए, पेपर वन में जाएंगे. ठीक है. तो इस अप्रोच से हम लोग क्या करेंगे कि अगर आप पेपर वन में स्ट्रांग हैं तो भी आप अपने पेपर टू में टाइम डिवोट कर सकते हैं. पेपर टू में स्ट्रांग है तो पेपर वन में टाइम डिवोट कर सकते हैं. हम दोनों को साथ में लेके चल रहे हैं. ओके. देर इज़ नो अदर रीज़न. एंड इट इज़ अ फ्लेक्सिबल टेस्ट सीरीज. यू कैन ज्वाइन एंड यू कैन राइट आंसर आफ्टर द टेस्ट डेट और से. ओके. ओके. मोस्ट वेलकम विशाल. एनी अदर क्वेरी एनी वन? एंड आई विल शेयर दिस सेशन. ओके. यस. इवेल्यूएशन आई विल डू डेफिनेटली, नो डाउट अबाउट इट. क्योंकि अगर मैं इवेल्यूएशन नहीं करूँगा तो मुझे कैसे पता चलेगा कि आप लोग कहाँ पर स्ट्रगल कर रहे हो, कहाँ पर आप प्रॉब्लम आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है ना. मोस्ट वेलकम. यस एब्सोल्युटली. देखिए आई विल बी टेकिंग वन लाइव सेशन. देखिए इवेल्यूएशन मिलेगा आपको और आपके जो लाइव सेशन होगा वहां पर मैं आपको एडिशंस, फिलर्स, कैसे इवेल्यूएशन करना है, कुछ अच्छे कॉपीज को शेयर करके, अच्छे एग्जांपल्स, कुछ ये चीज दिखा करके कि कैसे इसमें आप कर सकते थे बेटर. डेफिनेटली दैट इज द इंटीग्रल पार्ट. यहाँ पर हमारा फीचर्स कुछ भी हो, मिशन एक है, हाइएस्ट मार्क्स इन द कॉमर्स. एक मिशन के साथ हम काम कर रहे हैं. हमारे पास बहुत भीड़, हम इसमें इन्वॉल्व नहीं करेंगे. जहाँ पर भीड़ होती है वहाँ पर ऑटोमेटिकली क्वालिटी डिग्रेड हो जाती है. ओके. सो यू शुड वर्क एट ए प्लेस वेयर यू कैन गेट द वन टू वन अटेंशन. ओके. बिकॉज वहीं से मार्क्स इंक्रीज होंगे, अदरवाइज इट विल बिकम अनदर एवरेज मार्क्स. ओके. थैंक यू वेरी मच एवरी वन. गॉड ब्लेस यू. एंड यू कैन कॉन्टैक्ट माई टीम ऑन दिस नंबर. यू कैन विजिट द दिल्ली सेंटर. आई एम अवेलेबल. यू कैन मीट मी, गेट वन टू वन काउंसलिंग. ओके. और आप लोग मेंस 23 में अपीयर कर रहे हैं तो आपके लिए जो चाहिए मिलेगा. बस आप मार्क्स लेके आइए, आप पढ़ने के लिए प्रॉमिस कीजिए, उस कंटेंट को रिजल्ट में कन्वर्ट कीजिए, बाकी आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए. ठीक है. ऑल द बेस्ट एवरीवन.